क्या आप भी सर्दी, खांसी, गले खराब में बिना डॉक्टरी सलाह के कफ सिरप पी लेते हैं? क्या आपको पता है कि कफ सिरप पीने से क्या फ़ायदे होते हैं और उससे क्या-क्या बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि कफ सिरप पीने से हार्ट रेट गड़बड़ हो सकता है, बहुत ज़्यादा पैरानोइया हो सकता है, कन्फ्यूजन्स हो सकती हैं? क्या आप जानते हैं कि कफ सिरप्स कितने प्रकार के होते हैं? अगर इन सब के बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करें।